أما وزن الفعل فشرطه أن يختص بالفعل ولا يوجد في الاسم إلا منقولا عن الفعل كشمر وضرب وإن لم يختص به فيجب أن يكون في أوله إحدى حروف المزارعة ولا يدخله الهاء كأحمد ويشكر وتغلب ونرجس. اسباب منع صرف ہم پڑھ رہے ہیں بھائی. آج اسباب منع صرف میں سے آخری سبب وزن فعل ذکر کریں گے بھائی. وزن فعل نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ وہ اسم کس وزن پر ہوگا, فعل کے وزن پر ہوگا بھائی. اچھا تو یہ وزن فعل یہ بھی سبب بنے گا غیر انصراف کا, لیکن اس کے لیے بھی شرائط ہیں بھائی, شرائط. تو پہلے وہ سمجھ لیجئے, یاد رکھیے وزن فعل سبب بنے گا غیر انصراف کا, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ وزن خاص ہونا چاہیے فعل کے ساتھ. وہ وزن صرف فعل میں پایا جانا چاہیے, اسم میں نہ پایا جائے. تو وہ وزن خاص ہو کس کے ساتھ؟ فعل کے ساتھ. اس پر سوال آپ کے ذہن میں آئے گا, سوال یہ کہ ایک وزن جب وہ فعل کے ساتھ خاص ہے, فعل کے ساتھ خاص ہونے کا معنی یہ کہ یہ وزن اسم میں نہیں پایا جا رہا, جب اسم میں وزن نہیں پایا جا رہا یہ والا, تو پھر یہ غیر انصراف کا سبب کیسے بنے گا؟ کیونکہ غیر منصرف تو اسم ہوا کرتا ہے, فعل تو نہیں بھائی. غیر منصرف تو کون ہوتا ہے؟ اسم. اور آپ کہہ رہے ہیں یہ وزن خاص ہو فعل کے ساتھ, جب خاص ہے تو اس کا مطلب ہے اسم میں وہ پایا نہیں جاتا, جب پایا ہی نہیں جا رہا, آ ہی نہیں رہا اسم میں, تو یہ سبب کیسے بنے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, معنی یہ ہے کہ وہ وزن ہے تو خاص فعل کے ساتھ, اسم میں بھی اگر وہ استعمال ہوگا آئے گا تو پھر وہ فعل ہی سے نقل ہو کر آیا ہوگا, خود اسم کے اندر اپنا ذاتی وزن وہ نہیں ہو, بلکہ کہاں سے نقل ہو کر آیا ہے؟ فعل کے ساتھ. جیسے مثلا دیکھیے بھائی, جیسے کرما یہ وزن خاص ہے فعل کے ساتھ, اسم میں یہ وزن نہیں پایا جاتا, لیکن آپ ایک آدمی کا نام رکھ دیتے ہیں کرما. جب نام رکھا تو نام تو علم ہوتا ہے, اسم ہوتا ہے, تو دیکھو یہ اسم میں آ گیا یہ وزن, لیکن کہاں سے نقل ہو کے آیا؟ یہ فعل سے نقل ہو کر آیا, خود اسم کے اندر یہ وزن نہیں تھا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں اما وزن الفعل, باقی وزن فعل جو ہے فشرطہ, تو اس کی شرط یہ ہے ان یختص بالفعل, کہ وہ وزن خاص ہو فعل کے ساتھ, ولا یوجد فی الاسم, اور وہ اسم میں نہ پایا جائے, الا منقولا عن الفعل, مگر یہ کہ اس کو نقل کیا گیا ہو کہاں سے؟ فعل سے, یعنی فعل سے نقل کر کے پھر اسم میں پایا جا سکتا ہے, ویسے اسم میں نہیں. کا شم مارا و ضوریبا, جیسے شم مارا بھائی اور ضوریب, تو شم مارا یہ وزن فعلا, وزن فعلا جس میں عین مشدد ہے, یہ وزن اسم میں نہیں آتا, تو یہ کسی نے اپنے گھوڑے وغیرہ کا نام رکھا تھا, لیکن کہاں سے نقل کر کے؟ فعل. یہ اسی طرح ضوریبا فعیلا, یہ فعیلا وزن یہ اسم میں نہیں پایا جاتا بھائی, یہ وزن خاص ہے کس کے ساتھ؟ فعل. تو یہ بھی اب کسی کا نام وغیرہ رکھ دیں, ایک آدمی کی پٹائی ہوئی, آپ نے اس کا نام ہی کیا رکھ دیا باقاعدہ ضوریبا, تو دیکھا یہ اس کا اب نام اسم ہے, تو یہ کہاں سے آیا نقل ہو کر؟ فعل سے. تو یہ تو ایک صورت تھی کہ وزن فعل سبب بنے گا غیر انصراف کا, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ وزن کس کے ساتھ خاص ہو؟ فعل کے ساتھ. اور اگر ایسا نہ ہو, یعنی وہ وزن ہے تو وزن فعل لیکن فعل کے ساتھ خاص نہیں ہے, اسم میں بھی وہ وزن پایا جاتا ہے. پہلی صورت تو کیا تھی؟ وہ وزن خاص تھا کس کے ساتھ؟ اسم میں پایا ہی نہیں جاتا تھا, اگر اسم میں آتا بھی تھا کہاں سے نقل ہو کر آتا؟ فعل. دوسری صورت یہ ایک ایسا وزن ہے جو فعل کا وزن ہے اور اسم میں بھی وہی وزن پایا جاتا ہے, جیسے دیکھو اکراما یہ فعل ہے, افعال وزن, تو افعال یہ فعل ہے, فعل کا وزن ہے, لیکن اسی وزن پر اس میں تفضیل بھی آتا ہے, آپ نے پڑھا ہے اضرب, دیکھو وہی اکرم وزن ہے, یعنی اضرب, اور اضرب کیا ہے اس میں؟ تفضیل.
या इसी तरह सिफत मुशब्बा भी इसी वजन पर आती है, जैसे अस्वद या अबयज। मालूम हुआ ये अफ़ाल वजन फेल के साथ खास नहीं है, है तो वजन फेल है, वजन तो फेल का है लेकिन फेल के साथ खास नहीं। फेल में भी ये वजन पाया जाता है और इसम में भी पाया जाता है। तो अगर ऐसी सूरत हो कि वो वजन फेल के साथ साथ इसम में भी पाया जाता हो, फिर दूसरी शर्त पूरी होनी चाहिए। दूसरी शर्त ये कि फिर उस वजन के शुरू में हरूफ मुजारा जो हैं उनमें से कोई हर्फ होना चाहिए। और मुजारे के शुरू में कौन कौन से हरूफ आते हैं? या है, ता है, हमजा है और नून, और इनका मजमुआ क्या है? अतईना। तो मालूम हुआ अगर ऐसा वजन है जो फेल के साथ साथ इसमें भी पाया जाता है तो उसमें फिर शर्त यह है कि उसके शुरू में हरूफ अतईना में से कोई हर्फ होना चाहिए। और नीज दूसरी शर्त भी आपको बताएंगे कि दूसरी शर्त ये कि उसके साथ हा न मिलती हो किसी भी हालत में, यानी गोलता। हा से क्या मुराद है? गोलता जो होती है वो न मिलती हो तानीस वाली। तो एक अगर वो वजन आम हो, इसम में भी पाया जाए, फेल में भी पाया जाए, फिर क्या है? फिर यूं कहें अगर वो वजन फेल में भी पाया जाता है और उसके साथ साथ इसम में भी पाया जाता है तो फिर उसमें दो शर्तें हैं। एक शर्त ये कि उसके शुरू में हरूफ अतईना में से कोई हर्फ हो, और दूसरी शर्त ये कि वो हा को भी कबूल न करता हो, यानी उसके मौनस बनाएं तो उसके आखिर में ता न आती हो। गई सूरत समझ में आ गई? कहते हैं वह इल्लम युख्तस बिही, और अगर वो वजन फेल के साथ खास नहीं है। क्या माना खास नहीं है? यानी फेल में पाया तो जाता है लेकिन उसी के साथ खास नहीं है, बल्कि इसम में भी वो वजन पाया जाता है। फयजिबु अन यकूना फी अव्वलिही, तो फिर वाजिब है कि हो उसके शुरू में, उस वजन फेल के शुरू में, इहदा हुरूफिल मुजारअती, हुरूफ मुजारे में से कोई एक, यानी अतईना में से कोई एक हर्फ हो, हमजा हो या ता हो या हो या नून हो। नीज दूसरी शर्त वला यदखुलुहुल हाउ, और नीज उस पर हा भी दाखिल न होती हो। और मैंने बताया हा से क्या मुराद है? वो गोलता है, क्योंकि वो हालत वक्फ में क्या बन जाती है? हा बन जाती है। जैसे काइमतुन, इसी पर वक्फ करें काइमा, तो देखिए वो हा बन गई। का अहमदा व यशकुरा व तगलीबा व नरजीसा, चार मिसालें जिक्र कर दी। अहमद के शुरू में हमजा है, यशकुर के शुरू में या है, तगलीब के शुरू में ता है और नरजिस के शुरू में नून है। तो ये चार मिसालें। और देखिए ये अफ़ाल वजन है भाई, अफ़ाल अहमद का, और अफ़ाल वजन ये फेल के साथ साथ इसम में भी पाया जाता है। अगर वो वजन फेल के साथ खास ना हो, यानी फेल के साथ साथ इसम में भी पाया जाए, तो फिर कितनी शर्तें हैं? दो। एक तो शुरू में क्या है? हरूफ अतईना में से कोई आए, अहमद के शुरू में भी अतईना में से एक हर्फ आ रहा है, और दूसरी शर्त क्या थी? वो हा को भी कबूल ना करे, लिहाजा इसके मुअन्नस भी अहमदा नहीं आती, तो ये भी हा को कबूल नहीं करता भाई। और इसी तरह यशकुर है भाई, व तगलिब है और नरजिस है, तो देखिए इन सब के शुरू में हर्फ मुजारे भी है और ये हा को कबूल भी नहीं करते, लिहाजा ये सब गैर मुनसरिफ हैं, लिहाजा इन पर काफ जारा दाखिल हो रहा है और वो जर देता है, लेकिन इसके बावजूद इन पर फतहा आएगा, कसरा और तनवीन नहीं। का अहमदा व यशकुरा व तगलीबा व नरजीसा फयामलुन मुनसरिफुन, तो यामलुन कहते हैं मुनसरिफ है, यामलुन का लफ्ज क्या है? मुनसरिफ। भाई ये क्यों मुनसरिफ है? भाई इसमें वो शर्तें पूरी नहीं। देखिए शुरू में हुरूफ अतईना में से क्या है? यामलुन, ये फेल नहीं है, तनवीन आ रही है, और तनवीन किसका खासा है? इसम का। तो ये इसम में भी वजन आया, तो ये वजन इसम में भी पाया जाता है, तो फिर क्या जरूरी था? वजन फेल हो, फेल के साथ साथ इसम में भी पाया जाए, तो शुरू में हुरूफ अतईना में से कोई आना चाहिए, और इसके शुरू में क्या? हुरूफ अतईना में से या मौजूद है। और दूसरी शर्त क्या थी? कि यह हा को कबूल न करे, लेकिन ये शर्त यहाँ पूरी नहीं, ये हा को कबूल कर लेता है। यामलून कहते हैं बहुत काम करने वाला ऊंट, उसको क्या कहते हैं? मसलन जामलून यामलून, बहुत काम करने वाला ऊंट। और इसी की मुअन्नस क्या आती है? यामलतुन,
नाकतुन यामलतुन, बहुत काम करने वाली ऊंटनी। तो देखो ये तो हा को कबूल कर रहा है, यानी गोलता को कबूल कर रहा है, और हमने तो क्या कहा था ये हा को कबूल न करे। तो कहते हैं फयामलुन मुनसरिफुन, तो यामलुन मुनसरिफ है लि कबूल हल हा, लि कबूल हल हा, हा को कबूल करने की वजह से। कौलिहिम, जैसे कि अरबों का कौल है नाकतुन यामलतुन, बहुत काम करने वाली ऊंटनी, नाका ऊंटनी को कहते हैं। अच्छा भाई, ये असबाब सर्फ मुकम्मल हुए, भाई सबको दोहरा लें, भाई सबको जल्दी जल्दी दोहरा लिया करो, खूब पुख्ता करते जाओ इनको, भाई खूब पुख्ता। असबाब मना सर्फ में सबसे पहले आपने अदल पढ़ा, अदल का माना होता है फेरना, और इस्तेलाह में किसे कहते हैं कि लफ्ज को फेरना उसके सिगाए असलिया से दूसरे सिगे की तरफ, और सिगाए असलिया किसे कहते हैं जिसका कानून तकाजा कर रहा हो, उससे फेर कर एक नया वजन बना लेना। और ये दो किस्म पर है, अदल तहकीकी और अदल तकदीरी। अदल तहकीकी उसे कहते हैं जिसकी हमारे पास कोई दलील मौजूद हो, अदल तकदीरी वो है जिसकी हमारे पास कोई दलील मौजूद ना हो। भाई और फिर आपने पढ़ा था कि ये वजन फेल के साथ जमा नहीं होता, क्योंकि अदल के अपने छह औजान हैं और फेल के अपने औजान, तो ये जमा नहीं होते। हाँ अलबत्ता ये आलम के साथ भी जमा हो जाता है, ये अदल और वसफ के साथ भी, आलम के साथ जमा हो जैसे उमर और जुफर, और वसफ के साथ जमा हो जैसे सुलासा और मसलसा, जुमा और उखर। उसके बाद आपने वसफ के बारे में पढ़ा कि वो आलम के साथ जमा नहीं होता, वजह मैंने इसको इसकी आपको बतलाई थी कि वसफ जो है वो ज़ात मुबहम पर दलालत करता है और आलम जो है ज़ात मुअय्यन पर दलालत करता है, तो ये दोनों जमा नहीं हो सकते, इसलिए क्योंकि मुबहम होना और मुअय्यन होना एक दूसरे की जिद है, एक आएगी चीज तो दूसरी नहीं आ सकती। और फिर आपने पढ़ा था कि वसफ सबब बनेगा गैर इंसराफ का, लेकिन इसके लिए शर्त है कि वो असल वजह में क्या होना चाहिए, वसफ होना चाहिए। अगर असल वजह में वो वसफ नहीं था, बाद में अगर वो वसफ बन भी जाए तो उसका कोई एतबार नहीं, वो असर नहीं दिखाएगा। और उसके बाद आपने तानीस के बारे में पढ़ा, तानीस मैंने आपको बतलाया कि दो किस्म पर है, एक तानीस लफ्जी और एक तानीस मानवी। तानीस लफ्जी वो है जहाँ लफ्जों में तानीस की अलामत हो, यानी बाकायदा हम उस पर क्या करें, तलफुज करें, लफ्जी का माना जिस पर तलफुज किया जाए, सुनने से ही दूसरे को पता चल जाता है कि इसके आखिर में यह हर्फ पढ़ रहा है। काइमतुन, देखो सुनने से ही पता चल रहा है आखिर में मैं क्या पढ़ रहा हूँ, ता पढ़ रहा हूँ, तो ये तानीस लफ्जी है। और इसकी मैंने बताया तीन किस्में हैं, या तो ये ता के साथ आएगी तानीस लफ्जी, या अलिफ मकसूरा के साथ, या अलिफ ममदूदा के साथ, जबकि दूसरी तानीस मानवी है। और उसकी मैंने बताया दो सूरतें बनती हैं तानीस मानवी, यानी लफ्जों में तो कोई तानीस वाली अलामत नहीं लेकिन माना के एतबार से मुअन्नस है, और उसकी दो सूरतें, या तो वो मुअन्नस का नाम होगा, या अरब उसको कैसा इस्तेमाल करते हैं, मुअन्नस इस्तेमाल करते हैं, यानी मुअन्नस सिमाई है, मुअन्नस हमने अरबों से सुना है इसी तरह है, तो ये सिमा पर मौकूफ है, कोई यहाँ पर अलामत वगैरह तानीस की नहीं। तो इनमें से आपने पढ़ा था कि तानीस बिल अलिफ मकसूरा और तानीस बिल अलिफ ममदूदा जो है ये दो सबबों के कायम मकाम हैं, इनमें कोई शर्त नहीं है और ये दो सबबों के कायम मकाम हैं, एक तानीस दूसरा लुजूम तानीस भाई, जबकि तानीस बिल ता के अंदर शर्त है कि वो अलम होना चाहिए, और तानीस मानवी के अंदर दो शर्तें हैं, एक शर्त यूं कहें तानीस मानवी जो है ये भी सबब बनेगी गैर इंसराफ का, लेकिन एक सूरत में इसको गैर ये वजूबन सबब बनेगी, एक सूरत में वजूबन सबब बनेगी गैर इंसराफ का और एक सूरत में वजूबन नहीं होगा। वजूबन के लिए के गैर मुनसरिफ होने का सबब बने वजूबन, वो उसकी दो शर्तें हैं कि वो जिस लफ्ज में तानीस मानवी है वो क्या होना चाहिए, उसमें वो आलम होना चाहिए, आलम होना चाहिए, और दूसरी शर्त क्या कि तीन हरूफ से जायद हो, अगर तीन से जायद नहीं तो फिर दरमियान वाला मुतहर्रिक, और अगर दरमियान वाला मुतहर्रिक भी नहीं है तो फिर कम अज कम लफ्ज आजमी होना चाहिए, भाई आजमी होना चाहिए।
जब इनमें से ये दो शर्तें पूरी हो जाएंगी तो अब तानीस अपना असर दिखाएगी और लफ्ज़ को गैर मुनसरिफ पढ़ना वाजिब होगा। लेकिन अगर ये दूसरी शर्त के तीन हिस्सों में से कोई भी सूरत पूरी ना हुई, यानी चार हरूफ से जायद भी, तीन हरूफ से वो जायद भी नहीं, तानीस दोबारा सुनो, तानीस मानवी भी है उसमें और उसके लिए पहली शर्त क्या थी, आलम आलम हो, और दूसरी शर्त क्या थी कि तीन हरूफ से जायद, ये भी नहीं पूरी, और दूसरी दरमियान वाला मुतहरिक वो भी नहीं है, तीसरा आजमी हो, आजमी भी नहीं है। तो जब इस ऐसे लफ्ज आ जाए तो फिर उसके अंदर उसको मुनसरिफ पढ़ना भी जायज और गैर मुनसरिफ पढ़ना भी जायज। गैर मुनसरिफ पढ़ना क्यों जायज, क्योंकि दो सबब तो बहरहाल पाए जा रहे हैं, एक एक आलमियत है और दूसरा तानी से मानवी है, तो दो सबब तो हैं, और लेकिन इसको मुनसरिफ पढ़ना भी जायज, क्योंकि जब दूसरी शर्त पूरी नहीं तो लफ्ज के अंदर सिकल नहीं आया, जब सिकल नहीं आया तो लफ्ज खफीफ है, जब खफीफ है तो इस पर कसरा पढ़ना भी जायज और तनवीन पढ़ना भी जायज है। उसके बाद मारिफा था, मारिफा जो है वो सबब बनता है गैर मुनसरिफ का, और उसमें से मारिफा में से सिर्फ आलमियत मोतबर है, बाकी मारिफा जो है उसकी किस्में वो मोतबर नहीं, वो सबब नहीं बनेंगी। और आपने ये भी पढ़ा कि ये वसफ के अलावा बाकियों के साथ जमा हो जाता है। उसके बाद उजमा पढ़ा आपने, असबाब मनासर्फ में से एक उजमा है भाई, और उजमा के लिए आपने शर्त पढ़ी कि वो आजमी जुबान में भी क्या होना चाहिए, आलम होना चाहिए, और दूसरी शर्त ये कि वो तीन हरूफ से जायद हो, और अगर जायद नहीं है तो फिर कम अज कम दरमियान वाला हर्फ मुतहरिक होना चाहिए। उसके बाद असबाब मनासर्फ में से आपने जमा पढ़ा, जमा के अंदर आपने पढ़ा था कि ये दो सबबों के कायम मकाम है भाई, जमा एक जमाइयत और एक लुजूम जमाइयत भाई, लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि वो सीगा मुंतहल जुमुअ के वजन पर हो भाई, वो जमा किस वजन पर हो, जमा मुंतहल जुमुअ के वजन पर हो, और जमा मुंतहल जुमुअ के अवजान इन्होंने आपको बतला दिए कि अलिफ जमा के बाद दो हर्फ आ जाए जैसे मसाजिदा, या एक हर्फ मुशद्दद आ जाए जैसे दवाबा, और या तीन हरूफ आ जाए जिसमें से दरमियान वाला साकिन हो जैसे मसाबीह भाई, और नीज दूसरी शर्त यह कि यह हा को भी कबूल न करता हो, इसलिए क्योंकि अगर ये हा को कबूल करेगा तो इसकी मुशाबहत किसके साथ आ जाएगी, मुफरद के साथ, जब मुफरद के साथ मुशाबहत आ गई तो जमा वाली जानिब क्या हुई, कमजोर, लिहाजा इसलिए फिर ये सबब नहीं बनेगा। उसके बाद असबाब मनासर्फ में से आपने तरकीब पढ़ी, तरकीब का माना था जोड़ना, यानी दो या जायद हरूफ को जोड़कर एक लफ्ज बना लिया जाए, और तरकीब के लिए शर्त ये थी कि वो लफ्ज आलम होना चाहिए, जिन दो तीन लफ्जों को आपने जोड़ा है उसको क्या, वो क्या होना चाहिए, आलम होना चाहिए, लेकिन उसमें इजाफत भी ना हो और इसनाद भी ना हो, क्योंकि अगर इजाफत होगी, इजाफत तो गैर इंसराफ के मुनाफी है, वो तो गैर मुनसरिफ को भी क्या बना देती है, मुनसरिफ बना देती है, और इसनाद भी नहीं होना चाहिए, इसलिए क्योंकि इसनाद आएगा तो जुमला बन जाएगा और जुमला तो मबनी होता है, और हमारी बहस तो मौरब के बारे में चल रही है, क्योंकि गैर मुनसरिफ मौरब हुआ करता है, मबनी नहीं होता भाई। उसके बाद अलिफ नून जायदतान के बारे में पढ़ा आपने कि अलिफ नून जायदतान ये भी सबब बनेंगे गैर इंसराफ का, और ये अलिफ नून जायदतान कभी इसमें महज में आएंगे कभी वसफ में, अगर इसमें महज में आए तो फिर इसमें आलमियत शर्त है जैसे इमरान और उस्मान, और अगर आलमियत ना हो फिर ये सबब नहीं बनेंगे जैसे सादानुन, इसमें अलिफ नून जायदतान है लेकिन ये इस शर्त पूरी नहीं, आलम नहीं है तो ये मुनसरिफ है, और अगर सिफत के अंदर ये अलिफ नून जायदतान है तो उसमें शर्त ये है कि उस की मुअन्नस फालानतुन वजन पर नहीं आनी चाहिए, अगर फालानतुन वजन पर उस इसम की मुअन्नस आती हो जैसे नदमान भाई, नदमान की मुअन्नस नदमानतुन आती है, हमने तो कहा था शर्त नहीं आनी चाहिए और ये तो आ रही है, लिहाजा शर्त पूरी नहीं, जब शर्त पूरी नहीं तो नदमानुन गैर मुनसरिफ नहीं बल्कि मुनसरिफ होगा भाई, तो नदमानुन का माना होता है हम नशीन भाई, या इसी तरह ये नदामत से भी, ये शर्मिंदा भी, इसका माना नदामत के भी आते हैं और हम नशीन के भी।
उसके बाद हमने आज वजन फेल के बारे में पढ़ा। वजन फेल आपने पढ़ा कि ये भी सबब बनेगा गैर इंसराफ का, लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि ये वजन खास होना चाहिए फेल के साथ। अगर इसम में भी पाया जाए तो कहाँ से नकल होकर आए? फेल। और अगर वो वजन फेल के साथ खास नहीं है बल्कि फेल के साथ साथ इसम में भी वो वजन पाया जाता है तो फिर दो शर्तें पूरी होनी चाहिए। एक क्या कि उसके शुरू में क्या हरूफ है अतैना में से कोई हर्फ हो, और दूसरी शर्त क्या कि वो हा को भी कबूल न करता हो। भाई अब आगे देखिए, भाई कहते हैं वालम अन्न कुल्लमा शुरित फीहि अलम। अब वापसी के असबाब बयान करने लगे, वापसी के ले अब गैर मुनसरिफ को फिर कैसे मुनसरिफ बना सकते हैं, उसकी क्या सूरत है? गैर मुनसरिफ को मसलन कोई इसम था उसके अंदर कितने सबब आ गए? दो सबब, तो वो क्या बन जाएगा? गैर मुनसरिफ। अब गैर मुनसरिफ को वापस मुनसरिफ कैसे बनाएंगे वो अब आपको बतलाएंगे। भाई बात समझ में आ गई सबको? भाई देखिए ये जो असबाब मनासर्फ है ना, आपने पढ़े असबाब मनासर्फ, कुछ वो हैं जिनमें आलमियत शर्त थी, कुछ वो हैं जिनमें आलमियत शर्त तो नहीं अलबत्ता उनके साथ जमा हो जाती है। कुछ क्या है? कुछ में आलमियत शर्त थी और कुछ वो हैं जिनमें आलमियत शर्त तो नहीं लेकिन उनके साथ आलमियत जमा हो जाती है। अब आलमियत किसके साथ जमा हो जाती है? शर्त नहीं है और जमा हो जाती है, तो वो आप सारे देख लें, गौर कर लीजिए। भाई एक अदल है एक वजन फेल है। अदल में कोई शर्त नहीं थी आलम होने की, अदल के अंदर आलम होने आलमियत की शर्त नहीं, ये लिखा था आलम के साथ ये जमा हो जाता है लेकिन शर्त नहीं जिक्र की गई। और इसी तरह वजन फेल के अंदर भी ये शर्त जिक्र नहीं कि आलम होना जरूरी, ये शर्त नहीं। हाँ अलबत्ता इनके साथ आलमियत जमा हो जाती है। तो देखिए एक लफ्ज था उसके अंदर आलमियत भी थी और उसमें अदल भी था, कौन से दो सबब हैं? एक लफ्ज है, एक आलमियत एक अदल। भाई अदल के लिए आलमियत शर्त तो नहीं लेकिन जमा तो हो जाती है ना उसके साथ। तो जैसे उमर, उमर भाई इसमें दो सबब क्या हैं? अदल भी है और आलमियत, आलमी। तो इसमें से आलमियत को खत्म कर दो तो ये मुनसरिफ बन जाएगा। क्या कर दो? आलमियत जब खत्म कर दोगे एक सबब खत्म हो जाएगा और एक सबब रह जाएगा अदल, और एक सबब की वजह से तो लफ्ज़ गैर मुनसरिफ नहीं बनता। मसलन उमर है, उमर एक आदमी का नाम है मुतअय्यन आदमी का, तो फिर इस सूरत में ये गैर मुनसरिफ। अगर आप दो तीन का इकट्ठा ही नाम रख देते हैं, ये भी उमर ये भी उमर ये भी उमर, तो इस सूरत में याद रखिए आलम तो वो होता है जो मुअय्यन ज़ात पे दलालत करे। अब जब तीन चार का नाम आपने इकट्ठा ही उमर रख दिया तो अब मैं एक कहता हूं मेरे पास उमर आया था, आपको पता चला कौन सा वाला आया था? नहीं पता चलेगा क्योंकि सारों का नाम आपने क्या रखा है? उमर। तो देखा आलमियत खत्म हो गई। आलम तो दलालत करता है जाते मुआयन पर और ये तो जाते मुआयन पर दलालत नहीं कर रहा, तो आलमियत खत्म हो गई। जब आलमियत खत्म हुई कितने सबब रह गए? एक रह गया और एक की वजह से वो गैर मुनसरिफ नहीं बनता। लिहाजा फिर यूं कहेंगे जा अनी मसलन जा अनी उमरुन आखरु, मेरे पास दूसरा उमर आया था, ये वाला उमर नहीं, तो उमरुन पढ़ रहा हूं। देखा अगर गैर मुनसरिफ होता तो क्या पढ़ता? उमरु जा अनी उमरु, फिर तनवीन ना आती, लेकिन अब मैं क्या पढ़ रहा हूं? जा अनी उमरुन आखरु रअयतु, अगर एक का नाम है तो मैं पढ़ूंगा रअयतु उमरा गैर मुनसरिफ, और अगर मैंने पूरी कई आदमियों का नाम रखा है आलमियत खत्म कर दी है तो कैसे पढ़ूंगा? रअयतु उमरन आखरा, अब तनवीन आ जाएगी। और अगर गैर मुनसरिफ हो देखो जर की हालत में ही पढ़ूंगा मरारतु बिउमरा, मरारतु बिउमरा, लेकिन अगर मैंने आलमियत खत्म कर दी तो कैसे पढ़ूंगा? मरारतु बिउमरिन आखरा। सूरत समझ में आ गई भाई अच्छी तरह? या इसी तरह अहमद, अहमद में क्या दो सबब हैं? वजन फेल और एक आलमियत, इसमें भी इसी तरह है जा अनी अहमदु गैर मुनसरिफ रअयतु अहमदा
गैर मुनसरिफ, मरर तू भी अहमदा, ये भी क्या है गैर मुनसरिफ। अब इसमें से आलमिया जरा खत्म कर दो, जा अनी अहमदन आखर आखरु, अहमदन आखरा, मरर तू भी अहमदिन आखरी। देखा ये आखर का लफ्ज बतला रहा है कि आलमियत खत्म हो चुकी है। मैं कहता हूँ जानी अहमद ना आखरू, मेरे पास दूसरा अहमद आया था, मालूम हो एक और भी अहमद है, तो आलमियत नहीं है। सूरत समझ में आ गई? तो इन दो में आलमियत शर्त नहीं, जमा हो जाती है इनके साथ, एक अदल है और एक वजने फेल है। अच्छा, कुछ वो सबब थे जिनके अंदर आलमियत शर्त थी, वो कौन कौन से थे जरा हर एक को देखते जाओ। अदल, नहीं भाई अदल तो नहीं था। वसफ, वसफ के साथ आलमियत जमा ही नहीं हो सकती, ये भी नहीं। तीसरा क्या था, तानीस बेत ता, हाँ उसमें आलमियत शर्त थी। और नीस तानी से मानवी, उसके अंदर भी क्या थी, आलमियत शर्त थी। और क्या आगे, मारिफा, मारिफा तो खुद आलमियत है, उससे आगे क्या था, उजमा, उजमा भी आलमियत शर्त थी। जमा के अंदर कोई आलमियत की शर्त नहीं थी। उससे आगे चलें, तरकीब, तरकीब के अंदर भी आलमियत शर्त थी। और इसी तरह अलिफ नून ज़ायदतान, अलिफ नून ज़ायदतान अगर इसम में आए तो फिर क्या है, आलमियत शर्त थी। ये सारे जिनमें आलमियत शर्त है, तो एक इसम आया उसमें तानीस भी थी, तानिस बिता, मिसाल एक पेश जिक्र कर रहा हूं, ये सारों में यही सूरत है। आलमियत भी एक सबब ये होगा और एक सबब इनमें आलमियत है। एक सबब क्या है, क्योंकि आलमियत इनके लिए शर्त है ना। मसलन काइमतुन, ये मैंने एक औरत का नाम रख दिया काइमतुन, तो देखो तानिस बिता भी है और दूसरी शर्त थी कि आलम होना चाहिए, आलम भी है कि ये क्या किया है, एक औरत का नाम रख दिया है। तो यूं कहेंगे जाअतनी काइमतु, तन्वीन नहीं आएगी, रअईतु काइमता, मररतु बिल, मररतु बिकाइमता। तो दो सबब क्या है काइमा में, एक तानीस है और दूसरा आलमियत। अब इसमें से आलमियत जरा खत्म कर दो, आलमियत खत्म कर दो। जब आप आलमियत खत्म करेंगे, अब इसम, उस इसम में कितने सबब बाकी रह गए, नहीं अब एक भी बाकी ना रहा। पिछला जो अदल और वजने फेल के साथ आलमियत आई थी, वहां आलमियत खत्म करते थे तो अदल बाकी रह जाता था और वजने फेल बाकी। उमर में से आलमियत खत्म करो तो अदल बाकी रह गया, एक सबब। और इसी तरह वजने फेल अहमद, इससे आलमियत खत्म कर दो तो फिर एक सबब बाकी रह गया। लेकिन ये वाले जो सबब जिक्र हो रहे हैं जिनमें आलमियत शर्त है, इनमें से जब आप आलमियत को खत्म करेंगे तो आलमियत तो खत्म हो गई, वो दूसरा सबब वो भी खत्म हुआ। भाई वो क्यों खत्म हुआ, वजह ये कि उसके लिए आलमियत शर्त थी, और जब शर्त नहीं तो मशरूत भी नहीं, वजू नहीं तो नमाज भी नहीं। भाई सूरत समझ में आ गई? हाँ, वो सबब बेशक, वो चीज उनमें बेशक है, कायमतुन, मैंने इसमें से आलमियत क्या कर दी, खत्म। अब तानीस बेशक है, लेकिन हम हर तानीस की बात कर रहे हैं या वो तानीस जो मुअसर भी हो, असर भी दिखाए, वो तानीस जो असर भी दिखाए, हम तो उसकी बात कर रहे हैं जो गैर इंसिराफ का सबब बने। तो सब बात समझ में आ गई? तो लिहाजा वो असबाब जिनके अंदर आलमियत शर्त थी, जब उसमें से हम आलमियत को खत्म करेंगे तो वो दूसरा सबब भी गैर मुअसर हो जाएगा, वो अपना असर नहीं दिखाएगा, यानी यूं कहें वो दूसरा सबब भी खत्म हो जाएगा। अब कायमतुन, जब इसमें से मैंने आलमियत खत्म कर दी, अब बेशक इसमें तानीस बिता बाकी है, लेकिन ये तानीस बिता सबब नहीं बन रही, ये मुअसर ही नहीं, इसका असर ही कोई नहीं, क्योंकि इसके लिए तो शर्त क्या थी, आलमियत। जब शर्त नहीं तो मशरूत भी नहीं, लिहाजा ये मुअसर नहीं, असर नहीं दिखाएगी। सूरत समझ में आ गई अच्छी तरह? अब देखिए ये सारा यही खुद भी बयान करेंगे। वा आलम, तू जान ले, अन्ना कुल्ला माशूरी तफी आलमियत, के हार वो माँ से मुराद सबब है, असबाब मनासब का जो सबब जिक्र। वा आलम, जान ले, अन्ना कुल्ला माशूरी तफी आलमियत, हार वो सबब जिसके अंदर आलम होने की शर्त लगाई गई है,
वो कौन कौन से जिनमें आलम होने की शर्त है वो खुद बयान करें। वह वल मुअन्नस बिताई, वो मुअन्नस बिता है। वल मानवी और मुअन्नस मानवी है। वल उजमत और उजमा है। वह तरकीब और तरकीब है। वल इस्म अल्लज़ी फीहि अलिफ व नून ज़ाइदतानी और वो इसम है जिसके अंदर अलिफ और नून ज़ाइदतान है। इन में क्या है आलमियत शर्त है। औ लम युश्तरत या हर वो सबब जिसमें आलमियत की शर्त नहीं है। लम युश्तरत फीहि ज़ालिका कि उसमें आलमियत की शर्त नहीं है। वजतमा मा सबबिन वाहिदिन फकत और जमा हो गई आलमियत उस वहां एक सबब के साथ सिर्फ एक लफ्ज है उसमें आलमियत आई और साथ सिर्फ अदल आया और कोई सबब नहीं। तो दो सबब कौन कौन से हुए आलमियत और अदल। तो जब आलमियत खत्म हो जाएगी कितना सबब रह जाएगा एक। अगर तीन सबब जमा होते कितने जमा होते तो आलमियत खत्म भी हो जाती फिर भी लफ्ज़ गैर मुनसरिफ रहना था क्योंकि दो सबब तो फिर भी मौजूद हैं। इसलिए इन्होंने कहा वजतमा मा सबबिन वाहिदिन और जमा हो जाए वो एक ही सबब के साथ यानी कौन से भाई जिनमें आलमियत शर्त नहीं है कौन कौन है अदल और वजने फेल। तो इनमें आलमियत शर्त नहीं और यहां पर आलमियत आ गई एक ही सबब के साथ और वो क्या आलमियत आ गई और एक सबब इसको बना लो ना ये जो दो जिक्र हुए आलमियत और अदल और दूसरी सूरत आलमियत और वजने फे सिर्फ ये आए हैं। अब आलमियत खत्म करो एक लफ्ज है उसमें आलमियत भी है और अदल भी है तो आलमियत जमा हुई है एक सबब के साथ तो आलमियत खत्म करोगे तो कितने सबब रह जाएंगे एक। और अगर आलमियत के साथ आलमियत भी होता अदल भी होता और फर्ज करो कोई एक और सबब भी होता तो कितने सबब थे तीन। जब तीन थे तीन में से आप आलमियत को खत्म भी कर देते फिर भी कितने सबब रह जाते फिर तो दो रहते फिर तो उसमें गैर मुनसरिफी बढ़ना था गैर मुनसरिफी बाकी रहना था और हम तो बात कर रहे हैं कि गैर मुनसरिफ क्या बन जाए मुनसरिफ। मालूम हुआ आलम जमा होगा एक सबब के साथ दो के साथ नहीं दो के साथ आया फिर चाहे उसमें से आलमियत खत्म भी कर दो वो फिर भी क्या रहेगा गैर मुनसरिफ। और हम किसकी बात कर रहे हैं कि वो मुनसरिफ बन जाए और मुनसरिफ कब बनेगा जब आलमियत के साथ एक सबब आया हो। अब आलमियत को खत्म करेंगे तो कितने बाकी रह जाएंगे एक तो लफ्ज क्या बन जाएगा मुनसरिफ। सूरत समझ में आ गई ये माना वजतमा मा सबबिन वाहिदिन और वो जमा हो जाए आलमियत जमा हो जाए एक ही सबब के साथ सिर्फ। वह हुवल आलमुल मादूल वज़्नुल फ़िअली और वो क्या है जिनमें आलमियत शर्त नहीं और जमा हो जाती है एक ही सबब के साथ। वह हुवल आलमुल मादूल वो आलम है जिसमें अदल किया गया हो आलमियत भी देखो आ गई और उसमें मादूल जिसमें अदल किया गया है मादूल जैसे उमर इसमें अदल है या नहीं जब अदल है तो इसको कहेंगे इसमें मादूल क्या कहेंगे ये इसमें मादूल है और ये आलम भी है तो अब यूं कहो ये आलम मादूल है ये क्या है आलम तो ये देखा इसलिए कहा वह हुवल आलमुल मादूल वो आलम मादूल है वह वज़्नुल फ़िअल और क्या है वज़्न फ़िअल है ये दो इनमें आलमियत शर्त दोबारा इधर सुनो इन दो में आलमियत शर्त नहीं और आलमियत जमा हो गई इनमें से एक सबब के साथ तो जब आलमियत को खत्म करेंगे तो बाकी कितना रह जाएगा एक तो वो क्या बन जाएगा मुनसरिफ। इसीलिए कहा ये सारी ये अस्मा जो हैं ये अस्मा कुछ में आलमियत क्या थी शर्त कुछ में आलमियत शर्त नहीं थी तो जब इनमें आलमियत आ गई चाहे शर्त है चाहे शर्त इनमें जब आलमियत आ गई इसको फिर क्या बना दो आलमियत खत्म कर दो यानी इसको नकेरा बना दो। जब आलमियत खत्म होगी तो क्या बन जाएगा आलम तो मारिफा की किस्म है ना जब आलमियत निकालोगे तो क्या रह जाएगा नकेरा रह जाएगा। तो
तो इसीलिए कहा इदा नुक्केरा सुरिफा, जब इनको नकेरा बना दिया जाएगा तो ये मुनसरिफ हो जाएंगे। जब इनको क्या बना दिया जाए, क्या माना है नकेरा बनाने का, यानी अलमियत खत्म कर दी। लफ्ज़ मारिफा होगा या नकेरा, दो ही सूरतें हैं ना, या मारिफा होगा या, और मारिफा है मसन आलम। जब आपने आलमियत खत्म कर दी तो ये मारिफा से निकल के किस में चला गया, नकेरा बन गया भाई। बात समझ में आ गई, तो यहाँ नुक्केरा से क्या मुराद है, उसमें से आलमियत खत्म कर। तो कहते हैं इसीलिए जब इस इजा नुक्केरा, जब इनको नकेरा बना दिया जाए सुरिफा, तो ये मुनसरिफ हो जाएंगे। और मैंने क्या तफसील बताई, जिनमें आलमियत शर्त थी वो भी मुनसरिफ बन जाएंगे जब आलमियत खत्म कर दो। कुछ में आलमियत शर्त नहीं थी, वहां से भी आलमियत खत्म करो तो क्या बन जाएंगे, मुनसरिफ। दोनों मुनसरिफ बनेंगे, लेकिन दोनों में फर्क आएगा। फर्क क्या, जिनमें आलमियत शर्त थी वो बगैर किसी सबब के रह गए, क्योंकि आलमियत खत्म, आलमियत तो आपने खत्म की, और आलमियत दूसरे सबब के लिए भी शर्त थी, तो आलमियत शर्त खत्म तो मशरूत भी खत्म, तो दूसरा सबब भी क्या हुआ, खत्म। मालूम हुआ वो बगैर किसी सबब के रह गए, और अदल और वजन फेल इनमें तो आलमियत शर्त नहीं थी, इसमें से आलमियत खत्म भी कर दो, एक सबब तो बाकी रह गया, तो नकेरा सब बन जाएंगे। लेकिन कुछ वो हैं जो एक सबब के साथ रह जाएंगे बाकी, और कुछ वो हैं जिनमें फिर कोई भी सबब नहीं रहेगा। सूरत समझ में आ गई। तो कहते हैं इदा नुक्किरा सुरिफा, जब इसको नकेरा बना दिया जाए तो ये मुनसरिफ हो जाएगा। अम्मा फिल किस्म अव्वली, बाकी पहली किस्म के अंदर, पहली किस्म कौन सी थी जिसमें आलमियत शर्त थी, वो मुनसरिफ बन जाएगा। फली बकाइल इसमें बिला सबबिन, इस वजह से कि इसम बाकी रह गया बगैर किसी सबब के, आलमियत आपने खत्म की और दूसरा सबब खुद खत्म हो गया। क्यों खत्म हुआ, क्योंकि शर्त खत्म, जब शर्त खत्म तो मशरूत भी खत्म। इसलिए कहा अम्मा फिल किस्म अव्वली फली बकाइल इसमें बिला सबबिन, बाकी पहली किस्म के अंदर वो इसम का बाकी रह जाना बगैर किसी सबब। वअम्मा फिस्सानी, और बाकी दूसरी किस्म में फली बकाइही अला सबबिन वाहिदिन, वो इसम के बाकी रहने की वजह से एक ही सबब पर, वो एक ही सबब रह गया, वो किस्में था अदल और वजन फिल। बात भी सबको समझ में आई कि मुश्किल है, कुछ असबाब में आलमियत शर्त, कुछ में आलमियत जमा तो साथ हो जाती है लेकिन शर्त नहीं। जिन में आलमियत शर्त, उसमें से जब आलमियत को खत्म करेंगे तो दूसरा सबब भी क्या हो जाएगा, खत्म। तो ये सब मुनसरिफ बन गया, लेकिन अब उसमें कोई एक सबब है या दोनों ही खत्म हो गए, दोनों ही खत्म, तो ये सब मुनसरिफ बन गया बगैर किसी सबब के, यानी इसमें अब कोई भी सबब गैर इंसराफ बाकी नहीं। और कुछ के अंदर आलमियत शर्त तो नहीं थी, अलबत्ता जमा हो जाती थी, उसमें से जब आलमियत खत्म करेंगे तो इसम मुनसरिफ बन जाएगा, लेकिन अभी भी उसमें एक सबब बाकी रहेगा। ये माना है अम्मा फिसानी फली बकाई आला सबब वाहिदिन, और बाकी दूसरे के अंदर वो इसम के बाकी रहने की वजह से एक ही सबब पर। तकूलू, आप कहते हैं जा अनी तलहतु, देखो गैर मुनसरिफ पढ़ रहा हूं क्योंकि आलम है, और आप कहते हैं व तलहतुन आखरु, ऐ जा अनी तलहतुन आखरु, यह आखर का लफ्ज क्या बतला रहा है, मेरे पास दूसरा तलहा आया था। मालूम है दो या तीन या चार का नाम आपने क्या रखा है, तलहा, तो आलम तो मुअय्यन जात पे दलालत कर रहा है, अभी मुअय्यन जात पर दलालत, तो मालूम आपने आलमियत खत्म कर दी, जब आलमियत खत्म कर दी तो तलहा क्या बन गया, मुनसरिफ। इसीलिए कहा जा अनी तलहतुन आखरु, तनवीन आ गई। और अब आप मुझे बताइए तलहतुन के अंदर आलमियत आपने खत्म कर दी और दूसरा सबब क्या था, तानिस बिता, तानिस बिता वो भी अब सबब नहीं, वो भी खत्म हुई। तानिस बेशक है, लेकिन हम हर तानिस की बात नहीं कर रहे, हम तो वो तानिस जो गैर मुनसरिफ होने के अंदर मुअस्सिर भी हो, और वो क्या था कि तानिस बिता के लिए क्या शर्त थी, आलमियत, आलमियत खत्म, तो तानिस बिता भी गैर मुअस्सिर हो गई। तानिस बेशक है लेकिन गैर मुअस्सिर है, यानी कोई सबब नहीं बन रही। वकाम उमरु, देखा गैर मुनसरिफ है, आलम है, फिर आलमियत खत्म कर दी, उमरुन आखरु, यूं कहते हैं काम उमरुन आखरु, देखो आलमियत खत्म तो ये मुनसरिफ बन गया। और अब इसमें एक सबब है आदल, क्योंकि आदल में शर्त नहीं थी आलमियत। वजाराबा अहमदु, ये गैर मुनसरिफ है, आलमियत अभी है, अब आलमियत खत्म करो। व अहमदुन आखरु, ऐ जाराबा अहमदुन आखरु,
یہ وزن فعل کی مثال ایک سبب ابھی اس میں باقی ہے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ مشکل تو نہیں؟ آسان بحث ہے. اتنی لمبی میں نے اس بار بار تکرار کروایا, اس کا اچھی طرح تکرار کرو. اگر پھر بھی کوئی مشکل لگے تو پھر مجھے بتائیے. کچھ میں ایک سبب باقی رہ جائے گا؟ کچھ میں ایک بھی سبب باقی؟ ایک سبب کس میں رہے گا؟ وزن فعل. یہ یوں کہو, وہ اسباب جن میں علمیت شرط نہیں. اور کچھ میں کوئی بھی سبب نہیں رہے گا, یہ کون سے اسباب ہیں جن میں علمیت شرط تھی؟ چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.